यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम फर्स्ट फिगर को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट फिगर में यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखिए 12 है, राइट साइड में 6 है, तो पहले 12 के साथ 6 मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर देखिए 72 हो जाएगा। अभी ये 72 से ऊपर में जो 9 है, ये 9 को माइनस कर देंगे तो 63 हो जाएगा, बीच का नंबर और नीचे का नंबर। ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद सेकंड फिगर में भी सेम हो जाएगा, तो अभी आंसर क्या होगा, देखिए यहाँ पर 13 मल्टीप्लाइड बाई 4 माइनस 7 करना है, तो यहाँ पर 52 माइनस 7 इज इक्वल टू 45 हो जाएगा। क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट